नमस्कार किसान साथियों। अभी जो सोयाबीन देख रहे हैं हमारे पीछे, ये है जो इसकी 22-18 सोयाबीन। ये लगभग 90 से 92 दिन में तैयार हो जाती है और इसकी प्रतिरोधक क्षमता भी काफ़ी अच्छी है। साथ ही इसकी पैदावार भी काफ़ी अच्छी है। और ये सोयाबीन के अभी शुरुआती दिन है। तो आप मेरे साथ चैनल पर जुड़े रहिएगा। मैं आपको इसकी पूरी डिटेल देता रहूँगा कि सोयाबीन किस प्रकार से है, और साथ ही मैं आपको लाइव बताता रहूँगा कि ये किस प्रकार से चल रही है, इसकी पैदावार क्या आई है, हार्वेस्टिंग का समय कैसे क्या है। आप जुड़े रहिएगा।